इससे पहले ही हम लोग बोलते थे कि देश में पहले आपके पास लव जिहाद था लव जिहाद की तकलीफें क्या हुई है ये पूरे देश ने देखा है बाद में लैंड जिहाद क्या है वो भी आपने देखा है और लैंड जिहाद में किसकी किसकी जमीन गई है ये भी लोगों ने देखा है कैसी छीनी गई है बट उसके साथ साथ अभी वोट जिहाद आ गए और ये वोट जिहाद भी आपको ऐसे ही पता लगेगा कि सिर्फ और सिर्फ एक ही से मोदी जी का 10 साल से जो परफॉर्मेंस है मोदी जी के पास से इस देश को जो फायदा हुआ है इनको ये रुकाओ और यहां पर डिस्टर्ब करके कुछ भी करो लेकिन ये हमारे दूसरे आदमी लोग को लाओ और मोदी जी को नीचे लेके आओ इसके लिए एक ऐलान किया जा रहा है मुंबई में तो ऐसे 37 जो मशिदी है जो मस्जिद से उनको बताया गया है फतवा निकालते उसकी भी इंक्वायरी चालू हो गई है दूसरी आज ही हमने जे जे पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेन करवाई है कि जिसके जरिए लोगों को बताया जा रहा है कि आप बोर्ड लगाए गए मुंबई में कि जहां पर मस्जिदें तोड़ी जा रही है मदरसे तोड़े जा रहे हैं दरगाहें तोड़े जा रहे हैं ऐसे बोर्ड लगा है और इस बोर्ड पे लगाने के बाद उसके खिलाफ आज हमने एफ लेने की मांग की और एफ लिया गया कि उसकी जांच होनी चाहिए बताना चाहिए बट उसके साथ साथ उसके आगे अगर जाके देखोगे तो पिछले एक साल से और छह महीने से लगातार यूबीटी ग्रुप का प्रवक्ता है बोल रहा था जैसी इलेक्शन आ जाएगी बुक आ जाएगी यहां दंगे हो जाएंगे ये कौन ज्योतिषी है कि जिसको पता है दंगे होने वाले हैं दंगे करने वाले हैं दंगे, है, दंगे करने वाले कौन है दंगे करने के लिए या ये ऐसे मोदी जी के खिलाफ काम करने के लिए बाहर के देश से पैसा भी लाया जा रहा है नियर अबाउट 500 करोड के ऊपर आज तक जितने भी इलेक्शंस कमीशन ने और जहां पर महाराष्ट्र में पैसे आए ये कहां से पैसे आए कितनी टोटल आई है वो भी तो देखनी चाहिए और वही जगह पे वही एक जमात है जो जामनगर हलाल मेमन जमात वो बोल रहे हैं कि वी डिक्लेयर और सपोर्ट टू एंड वोट नॉट ओनली द सपोर्ट सपोर्ट एंड वोट टू शिवसेना यूबीटी इसका मतलब क्या है एक साइड से आप बोल रहे हैं कि मोदी जी आगे नहीं जाने चाहिए मोदी जी चुन के नहीं आने चाहिए और दूसरी साइड से आप बोल रहे हैं यूबीटी का यूबीटी को हम सपोर्ट कर रहे हैं तीसरा एक वहां पर हमारे दक्षिण मुंबई के जो उनके कैंडिडेट है उनको जब हार डालने के लिए जाता है तो हार डालने के ऊपर वो, वो ये पाकिस्तान का झंडा लगा के रखा है और एक लेटर ही में आज आपको दिखा रहा हूं कि यूबीटी को सपोर्ट कर रहा है इसका मतलब क्या है इसके पीछे षड्यंत्र किसका है और ये षड्यंत्र जिसने किया है उसकी जांच होनी चाहिए उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए और इसके लिए सपोर्ट ये मैं डॉक्यूमेंट्स दे रहा हूं बट उसके साथ साथ हमने उनको इलेक्शन कमीशन के पास भी दो दिन पहले हमने उनके पास एक कंप्लेन की है जिसमें संजय राउत का नाम लेके कंप्लेंट की है मतलब सिर्फ अपने पोलिटिकल करियर के लिए या पॉलिटिक्स के लिए पैसा कमाने के लिए यूबीटी ग्रुप के क्या धंधे आपको पता लग जाता है बहुत सारे मस्जिद से ये मौलवी मुल्ला ये सब लोग आह्वान कर रहे हैं कि आपको वोट करने हैं मोदी जी के खिलाफ लेकिन उसके साथ साथ एक भी चीज होती है कि जिन्होंने ये आह्वान कर रहे हैं ये पतवे निकाल रहे हैं आप लोग इनको ही वोट करना है हिंदू और मोदी इनको नहीं वोट करने है, आप अगर बोल रहे तो कहीं ऐसा कोई पिक्चर्स आपने देखा है या ऐसी कोई न्यूज है आपके पास कि जहां पर हिंदुओं के मंदिर से सिखों के मंदिर से चर्च से कोई तो किसी वोटर्स को बोला गया है कि आपको वोट इस बार मोदी जी को ही करने या कोई जैन मंदिर से किसी ने बोला है या कोई रिटर्न कुछ निकाला है कुछ नहीं निकाला है कि आप एक साइड पे वो लोग फतवा निकल रहे हैं, एक साइड से ये लोग बोर्ड लगा रहे हैं, एक साइड से यूबीटी को सपोर्ट करने का लगा रहे हैं, पर दूसरी साइड से हिंदुओं के कोई मंदिर से कोई कुछ चीज ऐसी नहीं निकली है कि आप सिर्फ हिंदुओं को या सिर्फ मोदी जी को सपोर्ट करना चाहिए इसमें सब कुछ आ जाता है अगर उस चीज की भर में से अगर हम लोग इंक्वायरी करते हैं तो पता लगेगा इस षड्यंत्र के पीछे कौन है महाराष्ट्र के दो तीन ऐसे लीडर्स आपको निकलेंगे कि मोदी जी के पीछे करने वाले षड्यंत्र ये सिर्फ महाराष्ट्र या मुंबई के लिए सीमित नहीं है ये देश के बाहर का भी पैसा लाके काम कर रही है आपके इंक्वायरी में जरूर आ जाएगा यापूर्वी लव जिहादची किंमत सर्व लोकांनी पोचवलेली आहे ज्यांना याचा त्रास झाला तो समोर आलेला आहे त्याच्यानंतर लँड जियाद झालं तर काय कोणाच्या जमनी गेल्या कशा काढण्याचा प्रयत्न झाला हे पण बघितले आहे लव जिहाद झालं लँड जिहाद झालं आताच्या घडीला पुन्हा आता, आता वोट जियात काय हा पण आपल्या समोर येत आहे वोट जिहाद म्हणजे फक्त एकच मुद्दा आहे भारताच्या सध्याचं असलेलं जे सरकार आहे मोदी सरकार त्यांना दूर करा गठ्ठा मतदान करा जास्तीत जास्त मतदान करा आणि त्यांना दूर करा अशा पद्धतीचा प्रचार आणि प्रसार चालू आहे आणि याच्यासाठी मस्जिदीमधनं जे पत्वे काढले जातात त्यांच्याकडे सांगितलं जातं मुंबईच्या सदतीस मशिदीमधनं अशा पद्धतीचे पत्वे काढण्यात आले त्याचबरोबर काही ठिकाणी असे बोर्ड पण दाखवण्यात आले की ज्या बोर्डवर स्पष्ट शब्दात तुम्ही लिहिले की मस्जिदे तोडी जा रही जाय मदरसे बंद किए जा दरगाहे तोडे जाय या टाईपचं असं पत्र जे काढलं जात आहे तर त्या पत्रावर कारवाई करावी अशी आम्ही मागणी केली म्हणून जे जे पोलीस स्टेशनच्या हद्दीत जे लागले होते आणि त्याचबरोबर एक दुसरी संस्था पण काय सांगते की वी डिक्लेअर अवर सपोर्ट अँड वोट टू शिवसेना यूबीटी ग्रुप मतलब एक जग पे इस पत्वे एक जगे पे इस टाईप का लेटर्स म्हणजे या सगळ्या गोष्टी बघितल्यानंतर आम्हाला असं कळतंय की याचा वापर कोण करतय याच्या मागे असलेले षडयंत्र सूत्रधार याचा जो असेल तो सूत्रधार युबीटीचा प्रवक्ता सहा महिने आणि वर्षभरापासून कोकलतोय की निवडणुका जवळ आल्या की इकडे दंगली होणार आहेत दंगली घडवल्या जाणार आहेत मग हे दंगली घडवणारे कोण आहेत हे आता चेहऱ्यासमोर समोर आलेत दंगली घडवण्याचा प्रयत्न केलाय कारण सरकार आमचंच आहे शिंदे साहेबांचं सरकार असताना शिंदेसाहेबांच्या नेतृत्वामध्ये मुख्यमंत्री म्हणून या निवडणुका लढल्या जात आहेत मग त्यामध्ये जर हे चालू असेल तर दंगली घडवल्या गड़, आमच्याकडनं तर जाणार नाहीत दंगली होऊ नये म्हणून हे सरकार प्रयत्न करेल प्रशासन प्रयत्न करेल पण तरीही झालं दंगली घडल्या नाहीत फक्त आता चोवीस तास शिल्लक आहेत घडल्या नाहीत त्यामुळे अशा ठिकाणी असे पत्वे काढले जात आहेत पत्रकं लावली जात आहेत आणि त्यासाठी आम्ही एफ आय आर घेतलेला आहे आणि त्या एफ आय आरमधनं यांची एन्क्वायरी व्हावी आणि ह्यांच्या मुळापर्यंत तुम्ही जाऊन पोचावं आणि जर अर्थ अर्थकारण काय चालू असेल परदेशातनं जर काय पैसा येत असेल तर त्याचीही चौकशी व्हावी जे जे पैसे महाराष्ट्रातल्या निवडणुका निवडणूक निवन्नुक अधिकाऱ्यांनी जे काय पकडलेत आयुक्तांकडनं तर त्याची चौकशी व्हावी त्या मुळापर्यंत जे गेल्यानंतर आपल्याला कळेल की काही व्यक्ती वेगळेच आहेत कारण निवडणूक आयोगाकडे पण आम्ही संजय राऊत यांची तक्रार केलेली आहे आज जे जे पोलीस स्टेशनला पण एफ आय आर घेण्यात आलेलं आहे या पद्धतीचं सगळं षडयंत्र बघितलं तर हे देशाच्या सुरक्षेच्या दृष्टीने वाईट आहे